केंद्र सरकार के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने कफ सिरप समेत कुछ दवाओं की बिना डॉक्टर की पर्ची बिक्री पर रोक लगा दी है। मंत्रालय ने एक अधिसूचना जारी कर इन दवाओं की खरीद के लिए डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन को अनिवार्य कर दिया है। नए नियम के लागू होने के बाद ये दवाएं अब ओवर द काउंटर यानी बिना पर्ची के मेडिकल स्टोर से नहीं मिलेंगी। अब उपभोक्ताओं को कफ सिरप जैसी दवाएं खरीदने के लिए पंजीकृत चिकित्सा विशेषज्ञ द्वारा जारी वैध प्रिस्क्रिप्शन दिखाना होगा। सरकार ने ये कदम उपभोक्ताओं की सुरक्षा बढ़ाने, कोडीन आधारित दवाओं के दुरुपयोग को रोकने और सेल्फ मेडिकेशन पर अंकुश लगाने के उद्देश्य से उठाया है।